E&N हेल्थ केयर इन हिंदी चैनल के इस वीडियो में आपका स्वागत है। हमारे यहाँ तुलसी को पवित्र माना जाता है। यह बुखार, सर्दी, जुकाम, खांसी जैसे रोगों को दूर करने में प्रयोग की जाती है। तुलसी सर्वरोग निवारक, जीवनदायी, शक्तिवर्धक होती है। इसे वृंदा, वैष्णवी, विष्णु वल्लभा और श्री कृष्ण वल्लभा आदि नामों से जाना जाता है। इस औषधि की देवी की तरह पूजा की जाती है। ये सुगंधित, सुंदर व सस्ती औषधि है। तुलसी की कई जातियां पाई जाती हैं, जिनमें श्वेत तुलसी व कृष्ण तुलसी प्रमुख हैं। तुलसी का पौधा 2 से 4 फीट ऊंचा और सुगंध वाला होता है। इसके पत्तों में पीले हरे रंग का तेल पाया जाता है, जो सूखने पर दानेदार हो जाता है, जो कपूर कहलाता है। तुलसी कफनाशक, दुर्गंधनाशक, पाचन, अग्निदीपन, रक्त शोधक और ज्वर यानी बुखार को हरने वाली होती है। इसके बीज मूत्रल व शक्ति देने वाले होते हैं। इसकी पत्तियां ज्वर ही नहीं, विषम ज्वर में भी उपयोगी होती हैं। आइए दोस्तों, अब आपको बुखार को दूर करने के लिए तुलसी को किस तरह से प्रयोग में लाना चाहिए, उसके कुछ प्रयोगों के बारे में जानकारी देते हैं। तुलसी के पत्तों के रस में 5 से 10 मिलीग्राम काली मिर्च का चूर्ण मिलाकर दिन में 3 बार पीने से मलेरिया दूर हो जाता है। दूसरा, तुलसी के पत्तों का काढ़ा बनाकर 3-3 घंटे के बाद सेवन करने से मलेरिया दूर होता है। आंतों का ज्वर यानी टाइफाइड को दूर करने के लिए तुलसी के 10 पत्ते व जावित्री की 1 ग्राम मात्रा पीसकर शहद के साथ चाट लेने से फायदा होता है। तुलसी के पत्ते, छोटी पीपली, सफेद जीरा और शक्कर को कूटकर सुबह शाम देने से साधारण बुखार ठीक हो जाता है। सर्दी, खांसी, जुकाम आदि में तुलसी को किस तरह से प्रयोग किया जाता है। पहला, खांसी के लिए तुलसी के पत्तों का रस 5 से 10 मिलीग्राम में काली मिर्च का चूर्ण मिलाकर देना चाहिए। इससे खांसी कम होती है। तुलसी के पत्ते मंजरी सहित 50 ग्राम में काली मिर्च 10 ग्राम, अदरक 25 ग्राम लेकर आधा लीटर पानी में उबालकर काढ़ा बना लें। चौथाई काढ़ा रह जाने पर छोटी इलायची के बीजों का चूर्ण व 200 ग्राम चीनी मिलाकर पका लें। एक तार की चाशनी बन जाए तो छानकर अलग रख लें। इस चाशनी की 1 से 1.5 चम्मच की मात्रा में बच्चों को व 2 से 4 चम्मच की मात्रा में बड़ों को देने से खांसी, श्वास, कुकुर खांसी, काली खांसी में फायदा होता है। तुलसी की मंजरी, प्याज का रस, सौंठ और शहद मिलाकर चाटने से बच्चे के दमे में व सूखी खांसी में फायदा होता है। श्यामा तुलसी के पत्तों में 5 से 10 ग्राम रस में दुगनी मात्रा में गाय का घी गुनगुना करके मिलाकर चाटने से 2-3 दिन में ही न्यूमोनिया में लाभ होता है। छोटे बच्चों को सर्दी जुकाम होने पर तुलसी व अदरक का रस 5 से 7 बूंदे शहद में मिलाकर चटाने से बच्चों को लगी सर्दी, जुकाम, खांसी और कफ ठीक हो जाती है। अगर बच्चे नवजात हों तो उन्हें यह बहुत ही अल्प मात्रा में दें। सर्दियों में अक्सर लोग सर्दी, जुकाम, खांसी से परेशान रहते हैं। इसकी रोकथाम के लिए तुलसी बहुत ही उपयोगी है। दोस्तों, अगर आपको हमारे द्वारा दी गई यह जानकारी पसंद आती है, उपयोगी लगती है, तो कृपया इसे अन्य लोगों के साथ भी शेयर कीजिए। धन्यवाद।